जैसे पहले था वैसा रहा ही नहीं। एक मुद्दत से उसने मुझे कुछ कहा ही नहीं। जैसे पहले था वैसा रहा ही नहीं। एक मुद्दत से उसने मुझे कुछ कहा ही नहीं। मेरे रहते किसी और से रिश्ता जोड़ ही देगा, उससे फर्क नहीं पड़ता मेरे रहने ना रहने से। उससे फर्क नहीं पड़ता मेरे रहने ना रहने से। मुझे लगता है कि वो मुझे अब छोड़